आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल। आप सभी का इस्तकबाल है आपके अपने चैनल लाइफ विद केयर में। आजकल मौसम बदल रहा है, रात को ठंड तो दिन में गर्मी होती है। ऐसे मौसम में नज़ला जुकाम की बीमारी आम हो जाती है। इसलिए आज मैं आपको एक ऐसा नुस्खा बताऊंगी जो नज़ला जुकाम रेशे बलगम को जड़ से खत्म कर देगा। चाय की पत्ती को मेरे बताए हुए तरीके के मुताबिक इस्तेमाल करें। नज़ला जुकाम, गले की खराश और रेशे बलगम से आपकी जान छूट जाएगी। आप ये करें कि एक साफ पैन लें और इसमें आप 2 गिलास पानी डालें। फिर आप इसमें ये इतनी बड़ी स्टिक मुलैठी की डाल दें और साथ ही आप इसमें डाल दें 1 चम्मच चाय की पत्ती। किसी भी अच्छे ब्रांड की चाय की पत्ती ले लें, मिक्स करें और इसको चूल्हे पर चढ़ा दें। इसको पकने दें, अच्छी तरह इस कहवे को पकने दें। जब ये 1 कप रह जाए, यानी पानी खूब पक कर खत्म हो जाए, सिर्फ 1 कप रह जाए, तो फिर आप चूल्हा बंद कर दें और इसको छानकर कप में निकाल लें। ये कप में मैंने निकाल लिया है। फिर आप इसमें आधा छोटा चम्मच खालिस शहद डालें। अगर आप ज़ियाबतीस के मरीज हैं तो फिर आप शहद मिक्स ना करें, वरना मिक्स करें और इसको पी लें। हल्का नीम गर्म सा पी लें। दिन में किसी भी वक्त आप पी लें। हफ्ते में 3 बार ये 1 कप चाय पी लें। 1 दिन छोड़कर 1 दिन पिएं और हमेशा न्यू बनाकर पिएं। तो इंशाअल्लाह ताला आपकी सेहत भी बहुत अच्छी हो जाएगी। नज़ला जुकाम दोबारा नहीं होगा। रेशे बलगम को तो ये नुस्खा जड़ से खत्म कर देगा।